हम सबका मकसद एक ही है, चीन टपाक डमडम। चलो रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे। आइए देखते हैं बैठचंद मजा आएगा। जय हिंद दोस्तों। मजा नहीं आ रहा है। अब तू गया बेटा, अब तू गया। 26 में तो दुनिया खत्म है। हाँ, रोक ले। चीन टपाक डमडम। बात तो सही है। डिप्रेशन में रहता हूँ हमेशा। अभी मैं डिप्रेशन में हूँ। खाओ माँ कसम की ये क्या तकलीफ है भाई? चीटिंग करता है तू, चीटिंग करता है तू। इसका कारण नरेंद्र मोदी। अरे साला तुम लोग पागल है क्या? पागल है तुम लोग? कौन है? हमारे यहाँ ऐसा ही जलवा है हमारा। क्या रे भिख मंगिया, क्या देख रहा है? एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। ओ भाई मारो मुझे, मारो मुझे, मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड, यहाँ पे क्या हो रहा है? अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा? इंतजाम करो, सेशन हो। गाड़ी स्टार्ट कर। Hey, I've seen this one. This is a classic. Would like to take notes. पीछे देखो, पीछे तो देखो। रुको जरा। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। मतलब मैं गाली नहीं दे सकता। गाली नहीं देना। फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे गाली दूं, ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखें ये बड़े हुए। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। मतलब ये जो फिर वही बात आ जाएगी, जो गरीब हो ना आदमी, यो साला अपनी आदत से गरीब हो। अच्छा जी, बिरयानी है क्या? लड़की तुम बहुत चपर बोलती हो। तुम रहोगी। ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ? मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। रोम रोम भाइयों। आज के लिए फिलहाल इतना ही। आपकी तरह मैं भी मायूस हूँ, लेकिन उम्मीद पर दुनिया कायम है। दिल दुखा है लेकिन टूटा तो नहीं है, और उम्मीद का दामन छूटा तो नहीं है। आइए देखते हैं बैठचंद मजा आएगा। जय हिंद दोस्तों। मजा नहीं आ रहा है। अब तू गया बेटा, अब तू गया। 26 में तो दुनिया खत्म है। हाँ, रोक ले। चीन टपाक डमडम। बात तो सही है। डिप्रेशन में रहता हूँ हमेशा। अभी मैं डिप्रेशन में हूँ। खाओ माँ कसम की ये क्या तकलीफ है भाई? चीटिंग करता है तू, चीटिंग करता है तू। इसका कारण नरेंद्र मोदी। अरे साला तुम लोग पागल है क्या? पागल है तुम लोग? कौन है? हमारे यहाँ ऐसा ही जलवा है हमारा। क्या रे भिख मंगिया, क्या देख रहा है? एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। ओ भाई मारो मुझे, मारो मुझे, मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड, यहाँ पे क्या हो रहा है? अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा? इंतजाम करो, सेशन हो। गाड़ी स्टार्ट कर। Hey, I've seen this one. This is a classic. Would like to take notes. पीछे देखो, पीछे तो देखो। रुको जरा। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। मतलब
मैं गाली नहीं दे सकता, गाली नहीं देना। फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे गाली दूं, ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखे ये बड़े हुए। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। मतलब ये जो फिर वही बात आ जाएगी, जो गरीब हो ना आदमी, यो साला अपनी आदत से गरीब हो। अच्छा जी, बिरयानी है क्या? ए लड़की, तुम बहुत चपर बोलती हो, चुप रहोगी। ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ? मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। रोम रोम भाइयों, आज के लिए फिलहाल इतना ही। आपकी तरह मैं भी मायूस हूँ, लेकिन उम्मीद पर दुनिया कायम है। दिल दुखा है लेकिन टूटा तो नहीं है, और उम्मीद का दामन छूटा तो नहीं है। आइए देखते हैं, बैठकर मजा आएगा। जय हिंद दोस्तों। मजा नहीं आ रहा है। अब तू गया बेटा, अब तू गया देख। 26 में तो दुनिया खत्म है। हाँ, रोक ले। चीन टमाक डमडम। बात तो सही है। डिप्रेशन में रहता हूँ हमेशा, अभी मैं डिप्रेशन में हूँ। खाओ माँ कसम। क्या तकलीफ है भाई? चीटिंग करता है तू, चीटिंग करता है तू। इसका कारण नरेंद्र मोदी। अरे साला तुम लोग पागल है क्या? पागल है तुम लोग? कौन है? हमारे यहाँ ऐसा ही जलवा है हमारा। क्या रे भिकमंगिया, क्या देख रहा है? एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। ओ भाई, मारो मुझे, मारो मुझे, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, यहाँ पे क्या हो रहा है? अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा? इंतजाम करो, जश्न हो। गाड़ी स्टार्ट कर। Hey, I've seen this one. This is a classic. Would like to take notes. पीछे देखो, पीछे तो देखो। रुको जरा। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। मतलब मैं गाली नहीं दे सकता, गाली नहीं देना। फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे गाली दूं, ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखे ये बड़े हुए। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। तेरे पता था मजा करोगे। सुन लिया ना, मैं सब सुन लिया ना। मेरे कार में बैठती नहीं हूँ। मतलब ये जो फिर वही बात आ जाएगी, जो गरीब हो ना आदमी, यो साला अपनी आदत से गरीब है। अच्छा जी, बिरयानी है क्या? ए लड़की, तुम बहुत चपर बोलती हो, चुप रहोगी। ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ? मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। रोम रोम भाइयों, आज के लिए फिलहाल इतना ही। आपकी तरह मैं भी मायूस हूँ, लेकिन उम्मीद पर दुनिया कायम है। दिल दुखा है लेकिन टूटा तो नहीं है, और उम्मीद का दामन छूटा तो नहीं है। आइए देखते हैं, बैठकर मजा आएगा। जय हिंद दोस्तों। मजा नहीं आ रहा है। अब तू गया बेटा, अब तू गया देख। 26 में तो दुनिया खत्म है। हाँ, रोक ले। चीन टमाक डमडम। बात तो सही है।